दोस्तों, मेरा नाम लिली है। मेरे पास एक ऐसी शक्ति है जिससे मैं जो कुछ भी खाती हूँ मेरे शरीर से उसी तरह से खुशबू आती है। मैं और प्रिया जा रही होती तभी मैं डकार मारती। उसके दूध जैसी खुशबू बहुत अच्छा लग रहा है। वाह, ये लड़का कितना हैंडसम है। और इसी तरह हम दोनों एक दूसरे से प्यार कर बैठे, यहाँ तक कि मेरे पास से भी दूध के खुशबू निकलता है। इसके बाद प्रिंस मेरे पसीने से दूध के खुशबू जैसी परफ्यूम बना दिया। परफ्यूम ले लो, परफ्यूम दूध या खुशबू वाला परफ्यूम। लाओ एक मुझे तो। लिली, मैंने सोचा नहीं था कि हमारे पास इतने सारे पैसे हो जाएंगे। चलो कल हम दोनों शादी करते हैं। दोस्तों, मेरी गर्लफ्रेंड की डकार और पाद भी दूध की खुशबू जैसी है। बेबी, इन्हें जरा दिखाओ तो। क्या ये कितना बदबूदार है यार। हे भगवान, ये क्या हो रहा है। तभी मैं अपना पाद मारती। दोस्तों, अब आगे क्या होगा देखने के लिए वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में लिखिए।